Hello dear students, welcome back to our channel. Today we are going to start with the agents that are responsible for pollination. In our last lecture we discussed that how pollination takes place. Okay, pollination is nothing but transfer of pollen grains from anther to the stigma of a flower. This is pollination, but it doesn't happen automatically. There are few agents involved in it. Self pollination ko agar hata de तो क्रॉस पॉलिनेशन में या जिटोनोगैमी में कुछ एजेंट्स इन्वॉल्व होते हैं. वी रेड अबाउट टू टाइप्स ऑफ एजेंट्स लास्ट टाइम एंड दोज वर अबायोटिक एजेंट्स एंड बायोटिक एजेंट्स. व्हाट इज अबायोटिक एजेंट्स? इट इज नॉन लिविंग एजेंट. ओके, जिससे हमने एग्जांपल क्या देखे थे? विंड एंड वॉटर. एंड वॉट आर बायोटिक एजेंट्स? बायोटिक एजेंट्स आर लिविंग ऑर्गेनिजम्स. द एग्जाम्पल्स फॉर विच वी हैड सीन बर्ड्स, insects, snail, etc., etc. Okay, so we are going to discuss about these agents in detail. All right, let's first understand what is abiotic agents. These are non-living agents which include wind and water. Very simple. Okay, so first we are going to understand in detail about how wind plays important role in pollination. मतलब विंड के थ्रू कैसे पॉलिनेशन हो जाता है? वेरी सिंपल, पोलन ग्रेन गेट्स ट्रांसफर टू द स्टिग्मा. हवा आती है, पोलन ग्रेन को स्टिग्मा तक पहुंचा देती है. नो, इट इज नॉट दैट इजी हाउ इट सीम्स. लेट्स डिस्कस इट इन डिटेल. ओके, पॉलिनेशन बाय विंड. यू नीड टू रिमेंबर द टर्मिनोलॉजी यूज ओवर हियर, दैट इज एनिमोफिल. ओके, whenever we mention that the plant or the flower has been pollinated with the help of a wind, so the process is known as anemophily, because animo means wind and phily means loving. So the plants which are pollinated with the help of the wind, it is known as anemophilous. Okay, most of the important crop plants are wind pollinated, and as we know that India being a country where crops are cultivated on a larger scale, like 60-70% of our population are involved in primary sector, they are involved in agricultural production. So this understanding this concept is very very important. Okay, so most of the crop plants are what? They are wind pollinated, they are anemophilous in nature. And which are those crop plants? The cash crops, the general cash crops that we know: wheat, rice, corn, rye, barley and oats. These are the general examples that you need to remember, you need to memorize it. Palms are also wind pollinated. Okay, that is an exception which is also mentioned over here, so you can remember that as well. Now comes the adaptation. Humne adaptation ka kya definition dekha tha? What do we mean by adaptation? Adaptation basically means adjusting yourself. अडेप्ट करना मतलब क्या होता है? खुद को एडजस्ट करना. तो फ्लावर्स खुद को कैसे एडजस्ट करते हैं बदलते नेचर के साथ? फर्स्ट अडेप्टेशन दैट द फ्लावर्स एक्सपीरियंस ओवर हियर इज द फ्लावर्स आर स्मॉल, दे आर इनकॉन्स्पिकस, कलरलेस, विदाउट नेक्टर एंड फ्रेग्रेंस. ओके, सो दिस इज द फर्स्ट पॉइंट ऑफ अडेप्टेशन ऑफ anemophilous flowers. What do we mean by inconspicuous? Inconspicuous means not clearly visible. This word we have come across a lot many times in 11th standard. Okay, so pehla point humne kya dekha? That the flowers, the anemophilous flowers are small in size. They are very much small in size. Let me just show you the picture so that it will be easy for you to imagine. Okay, yeah, see, as you can see it over here, the flowers are really small. They are really small in size. Okay, the flowers are small in size, they are inconspicuous, that is not clearly visible, they are colorless in nature and they are without any nectar. Nectar matlab kya hota hai? Uske andar juice nahi hota. Anemophilous flowers ke andar juice nahi hota. Matlab aapne agar kabhi dekhi hogi gehun ki kheti ya chawal ki kheti, तो उसके फ्लावर्स एकदम अनअट्रैक्टिव होते हैं, बिल्कुल भी अट्रैक्ट नहीं करते हैं वो हमारे एजेंट्स को. सो इट डू नॉट कंटेन एनी नेक्टर, इट
do not contain any fragrance. ना तो उसमें कोई खुशबू होती है और ना ही उसमें कोई रस होता है कि उसके पास हनी बी या कोई इंसेक्ट अट्रैक्ट हो जाए. ओके, सो दिस इज द फर्स्ट पॉइंट ऑफ अडेप्टेशन. सेकेंड पॉइंट, द पोलन ग्रेन्स आर लाइट इन वेट. ये जो प्लांट थे जैसे राइस, वीट, पाम्स, ओट्स, हमने जो बात की, इनके पोलन ग्रेन्स क्या होते हैं? दे आर वेरी मच लाइट इन वेट, दे आर ड्राई एंड दे आर प्रोड्यूस्ड इन लार्ज नंबर्स टू इंक्रीज द चांसेस ऑफ पॉलिनेशन कंसिडरिंग द वेस्टेज ऑफ पोलन ग्रेन्स. मतलब अगर समझो हम इमेजिन करें कि ये ऐसे इमेजिन करो कि ये आपके वीट का प्लांट है. ओके, इट समवट लुक्स लाइक दिस. इनके अंदर बहुत सारे पोलन ग्रेन्स होते हैं. ये एक सिंगल फिलामेंट के अंदर बहुत सारे, एंथर के अंदर बहुत सारे पोलन ग्रेन्स होते हैं. ज्यादा नंबर में, ज्यादा अमाउंट में पोलन ग्रेन क्यों बनाया जाता है? क्योंकि मैंने आपको बोला कि हवा आई तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपके फ्लावर से जो पोलन ग्रेन निकला है वो फीमेल फ्लावर के स्टिग्मा तक पहुंचेगा ही पहुंचेगा. समझो यहाँ से हवा आ रही है, विंड इज कमिंग फ्रॉम दिस डायरेक्शन, और यहाँ पर आपका फीमेल फ्लावर है. जस्ट इमेजिन समवन लाइक दिस. तो अब जब विंड आ रही है तो इधर से पोलन ग्रेन्स निकल रहे हैं, मतलब यहां से पोलन ग्रेन्स निकल रहे हैं, वो हवा में उड़ रहे हैं. ओके, ढेर सारे पोलन ग्रेन्स हैं जो हवा में उड़ रहे हैं, लेकिन वो आगे आगे भी जा सकते हैं, वो नीचे भी गिर सकते हैं. गारंटी बहुत कम होती है कि वो हमारे स्टिग्मा के ऊपर आके अटैच हो, मतलब गिने चुने कुछ फ्लावर स्टिग्मा के ऊपर आकर अटैच हो गए. ओके, गिने चुने कुछ पोलन ग्रेन्स, सॉरी मैंने फ्लावर्स बोला, गिने चुने कुछ पोलन ग्रेन्स स्टिग्मा के ऊपर आकर अटैच होते हैं. तो इसीलिए इतना सारा जो वेस्टेज हो रहा है अश्योरेंस के लिए, मतलब गारंटी के लिए कि बाबा इतने सारे पोलन ग्रेन्स से कुछ तो पोलन ग्रेन्स स्टिग्मा पे अटैच हो जाएगा. एंड दैट इज द रीजन दैट द पोलन ग्रेन्स आर प्रोड्यूस्ड इन वेरी लार्ज नंबर्स. ओके, दे आर प्रोड्यूस्ड इन व्हाट? वेरी लार्ज नंबर्स. व्हाट इज द थर्ड पॉइंट ऑफ अडैप्टेशन? देयर स्टिग्मा इज फेदरी. उनका स्टिग्मा कैसा होता है? इट इज फेदरी इन नेचर. फेदरी मीन्स दे हैव स्मॉल स्मॉल सीलिया लाइक स्ट्रक्चर, ऐसे छोटा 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 हेयर जैसा. अगर आपने कभी गेहूं का या धान का खेती देखा है तो उसके ऊपर छोटे छोटे एकदम रुए प्रेजेंट होती है. वेरी स्मॉल स्मॉल हेयर लाइक स्ट्रक्चर आर प्रेजेंट टू अट्रैक्ट और टू गेट अटैच टू द स्टिग्मा. ओके, द स्टिग्मा इज फेदरी टू ट्रैक द पोलन्स कैरिड बाय विंड करंट्स. मतलब क्या बोला गया हमको कि समझो ये आपका स्टिग्मा है, ये आपका स्टिग्मा है, ओके, ये स्टिग्मा का जो स्ट्रक्चर है, यहां पर ऐसे छोटे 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 फेदर्स, मतलब ऐसे छोटे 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 सीलिया जैसे स्ट्रक्चर होंगे जो यहाँ पर जो पोलन ग्रेन्स उड़ के आने वाले हैं, ये पोलन ग्रेन्स जो उड़ के यहाँ पर आने वाले हैं उन पोलन ग्रेन्स को ट्रैक करने के लिए. ओके, द स्टिग्मा कंटेन्स स्मॉल फेदर लाइक स्ट्रक्चर एंड दैट इज व्हाई दिस थर्ड अडैप्टेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट द स्टिग्मा हैज टू बी फेदरी इन नेचर इन ऑर्डर टू ट्रैक द पोलन ग्रेन. ओके, ऑलराइट, लेट्स मूव अहेड. What is the fourth point of adaptation? That the stamens. Stamens means what? The male reproductive part. The stamens are exerted with long filaments and versatile anthers. क्या बोला गया है हमको इधर पे? That the stamens are exerted means they are contained with long filaments. ये जो crops होते हैं, इन crops के filaments कैसे होते हैं? They are very long और very long. अब कोई भी चीज जब लंबी होगी सो ऑब्वियसली बात है दैट इट विल बी वेरी मच फ्लेक्सिबल इन नेचर. सो इट हैज लॉन्ग फिलामेंट्स एंड वर्सेटाइल एंथर्स. वर्सेटाइल एंथर्स एज इन दे कंटेन एंथर्स ऑल ओवर द प्लांट, ऑल ओवर द फिलामेंट. ओके, दे हैव मेनी एंथर्स ऑल टुगेदर. ओके, स्टेमेंस एंड स्टिग्मास आर एक्सपोज टू एयर करेंट्स. मतलब हियर the stamens and stigmas both are exposed, both are open to the nature, to the air, so that they can interact with each other. Like जब pollen grain mature हो जाएगा तो वो stigma के साथ attach हो सके and it can further go on with the fertilization. That is why both are exposed. दोनों के दोनों air को खुली तरीके से exposed होते हैं. This is the structure of a particular crop which is pollinated with the help of wind pollination. Let us try to understand. Okay, beginning with here, this is male inflorescence.
Male inflorescence means this colored part is nothing but your male reproductive part. It contains the orange part are your anthers. Okay, the orange part are what? Your anthers. And it contains pollen grains within these anthers. So this is the male reproductive part. It is male inflorescence. It is the male reproductive part of a flower. This is the leaf for photosynthesis, obviously. This is the tassel internode. Tassel internode as in the filament. ये जो बीच में filament है, ये जो stalk या आप बोल सकते हो stem जैसा structure है, उस stem जैसे structure के बीच का internode है ये. मतलब ये एक leaf और ये दूसरा leaf, दोनों leaf के बीच का जो structure है उसको हम internode बोलते हैं. यहाँ पे node है, जहां से leaf निकलती है, that is known as node, okay? And the middle structure is known as internode. These are your styles of female part, okay? हम ovary की बात कर रहे हैं. So these are your styles which contains fiber-like structure, feather-like structure. This is your female inflorescence. ये आपकी plant की ovary है. This is the style, okay? Okay, what were we talking about? Styles. See, this and this are both the same thing. So I'll just show it to you over here. ये जो स्टाइल है इट कंटेन्स स्मॉल स्मॉल फेदर लाइक सब्सटेंसेस फेदर लाइक हेयर लाइक स्ट्रक्चर एंड दिस इज योर फीमेल इन्फ्लोरेसेंस द सेम थिंग जो यहाँ पर ड्रॉ किया है वही यहाँ पर बताया गया है इन्फ्लोरेसेंस एज इन द ओवरी पार्ट द फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ओके ऑलराइट दिस इज योर सीड वंस द फर्टिलाइजेशन इज डन एक बार फर्टिलाइजेशन हो गया यहाँ पर ओवरी के अंदर आपका पोलन ग्रेन आकर अटैच हो गया फर्टिलाइजेशन हो गया तो फर्टिलाइजेशन के बाद हमको क्या मिलता है एम्ब्रियो डेवलप करके क्या बनाएगा सीड सो दिस इज योर सीड विच इज डेवलप्ड ओके कर्नल मतलब क्या होता है कि द आउटर कोट द सीड इज एक्चुअली प्रोटेक्टेड इन साइड सपोज दिस इज द सीड सो दिस इज एक्चुअली प्रोटेक्टेड इन साइड अ कोट ऑल टूगेदर इट इज कॉल्ड अ सीड बट इट इज कवर्ड विद अ कोट एंड दैट आउटर कोट इज नोन एज कर्नल ओके गेहूं का जो या चावल का जो धान होता है उसके बाहर का जो ब्राउन कलर का लेयर होता है उसको हम कर्नल बोलते हैं क्या बोलते हैं कर्नल द ग्रीन पार्ट इज अगेन द लीफ द स्टॉक द स्टेम यू कैन से एंड द लोअर वन आर द क्रॉप रूट्स दीज आर योर क्रॉप रूट्स जिसके बारे में आपने 11th स्टैंडर्ड में मॉर्फोलॉजी में पढ़ा है क्रॉप रूट्स आर नथिंग बट सपोर्टिंग रूट्स ओके जो आपके पूरे प्लांट को सपोर्ट करते हैं एक जगह स्टेबल रहने में वरना हवा आएगी और ये टूटकर उखड़ जाएगा अपनी जगह से इट विल जस्ट गेट लाइक ब्रोकन फ्रॉम इट्स ओन प्लेस सो दीज आर नोन एज योर क्रॉप रूट्स एंड दीज आर योर एडवेंटिशियस रूट्स एज यू कैन सी ओके सो दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ अ विंड पॉलिनेटेड प्लांट मेज ओके आई होप द फर्स्ट टाइप ऑफ पॉलिनेशन इज वेरी क्लियर टू यू द फर्स्ट टाइप ऑफ एजेंट विच हेल्प्स इन पॉलिनेशन is very much clear to you. What it is wind pollination also known as anemophily, the adaptations of the flower and the diagrammatic representation was explained to you. Now let us move on to the second abiotic agent which is used for pollination. Which is the second abiotic agent? पहला तो wind हो गया और abiotic बोला मतलब non-living. तो अब second कौन सा है? Water. Yes. Let's just move on. Before moving on to second agent of our pollination, let's just read once what is given in this box. Always remember. One thing, this box is very important from entrance point of view. You can never ever ignore this box from entrance point of view. As of the students who are only concerned about their 12th standard, they can ignore it once. मतलब वो चाहे तो ये छोड़ सकते हैं लेकिन ऑब्जेक्टिव में आने के चांसेस हैं लेकिन एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बॉक्सेस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं प्लीज मेक श्योर दैट यू नेवर एवर इग्नोर इट ओके सो द पोलन्स ऑफ विंड पॉलिनेटेड प्लांट्स आर मोस्ट फ्रीक्वेंटली एसोसिएटेड विद सिम्टम्स ऑफ हे फीवर अमंग पीपल दोज आर सेंसिटिव टू पोलन्स इट इज कॉज्ड बाय हाइपर सेंसिटिविटी टू पोलन मतलब इसलिए क्या बोला गया है कि ऐसे प्लांट्स जो विंड से पॉलिनेशन होता है जैसे कि हम मेज की बात कर लें बहुत सारे पोलन ग्रेन्स हैं हवा आई और ये पोलन ग्रेन्स को लेके चली गई अब इससे क्या होगा कि जिन लोगों को पोलन ग्रेन से एलर्जी है ओके
खेत में जो लोग काम करते हैं तो आपने देखा होगा कि ज्यादातर लोग मुंह में रुमाल बांध के या मास्क लगा के काम करते हैं, तो कुछ कुछ लोगों को एलर्जी होती है, मतलब अगर उन्होंने इन पोलन ग्रेन्स को इनहेल कर लिया तो उनका बॉडी सिस्टम इसको सपोर्ट नहीं करता है और बदले में दे सफर फ्रॉम हे फीवर. ओके, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू मेक श्योर ऑफ इट दैट द पीपल हु आर सेंसिटिव टू पोलन ग्रेन दे सफर फ्रॉम अ डिजीज नोन एज हे फीवर. ओके, ऑल राइट, सो नाउ वी आर गुड टू गो फॉर वॉटर पॉलिनेशन. ओके, let us try to understand in detail what happens in water pollination. Again, very important thing, water pollination means what? Hydrophily. Hydro means water, water loving, plants which love water. Philly means what? Loving. Okay, all right. Pollination by water, it is found only in some 30 genera of aquatic monopods. पानी में ग्रो होने वाले जो प्लांट्स होते हैं मोनोकॉटिलेडोनस प्लांट्स, कुछ 30 ऐसे जीनसेस हैं, मतलब वेरी फ्यू जीनस विच सपोर्ट वाटर पॉलिनेशन. एग्जाम्पल्स मेंशन ओवर हियर आर वेलिसनेरिया एंड जोस्टेरा एंड सेराटोफाइलम. दीज आर द एग्जाम्पल्स विच आर मेंशन ओवर हियर. ओके, इट इज वेरी लिमिटेड एज ऑफ अक्वेटिक पॉइंट ऑफ व्यू, मतलब अक्वेटिक कंटेंट अगर आप देखोगे पानी में जितने प्लांट्स ग्रो होते हैं तो उस हिसाब से बहुत कम प्लांट्स वाटर पॉलिनेशन सपोर्ट कर रहे हैं. ओके, अडेप्टेशन इन हाइड्रोफिलस प्लांट्स, क्या क्या अडेप्टेशन इनको करना पड़ता है कि जिसकी वजह से ये आसानी से पॉलिनेशन दिखा सके. ओके, लेट्स सी व्हाट इज द फर्स्ट पॉइंट ऑफ अडेप्टेशन ओवर हियर. द फ्लावर्स आर वेरी स्मॉल एंड इनकॉन्स्पिकस. इनकॉन्स्पिकस मीन्स व्हाट? Not clearly visible, आसानी से नहीं दिखाई देते. So the flowers are small and inconspicuous. Perianth and other floral parts are unwettable. What do we mean by this? What is perianth? Perianth is nothing but the stem part of the flower. Okay? Okay? The perianth, which is the base part of the flower, the calyx part you can call it. It is unwettable. The other floral parts and the perianth is unwettable in nature. Unwettable मतलब जो गीला नहीं होता है. जैसे कि अगर आपको example दूं, बारिश के time पे आप normal पत्तों को देखते होंगे कि वो ज्यादा time तक पानी में रहने की वजह से एकदम चिपचिपा सा हो जाता है, एकदम rot हो जाता है, सड़ जाता है, जिसमें से smell आने लग जाती है. Simple example अगर आप पालक का ले लें, पालक को आप थोड़े time के लिए पानी में बिगाड़ के छोड़ दो, थोड़े time as in for 3-4 hours, वो एकदम गीला हो जाएगा, एकदम चिपचिपा, it will become very sticky in nature. बिकॉज इट इज वेटेबल, वो आसानी से गीला हो सकता है. जो पानी के अंदर के प्लांट्स होते हैं जो वॉटर पॉलिनेशन करते हैं उनका ये सेकेंड अडेप्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट दे आर अनवेटेबल. अनवेटेबल मतलब वो वॉटर को एब्सॉर्ब नहीं करते. ओके, वो पानी में रहने के बावजूद भी वो वॉटर को एब्सॉर्ब नहीं करते हैं, जैसे लोटस, क्योंकि उसके ऊपर एक म्यूकिलेज की लेयर होती है. क्या होती है? म्यूकिलेज, एक वैक्सी सब्सटेंस. म्यूकिलेज इज नथिंग बट इट इज अ शुगर विच इज वैक्सी इन नेचर. एकदम वैक्स जैसे सब्सटेंस का लेयर होता है जिसकी वजह से आप पानी डालोगे तो वो ड्रॉप जैसा दिखेगा पर वो वॉटर को एब्सॉर्ब नहीं करेगा. ओके, सो इट इज अनवेटेबल. पोलन ग्रेन्स आर ऑल्सो लॉन्ग एंड दे आर ऑल्सो अनवेटेबल बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ म्यूकिलेज. मतलब समझो कुछ ऐसे होंगे उनके पोलन ग्रेन्स और इनके ऊपर ऐसा वैक्सी सब्सटेंस का लेयर होगा जिसकी वजह से वॉटर यहां यहां तो आके अटैच होगा लेकिन वो पोलन ग्रेन के अंदर नहीं जा पाएगा, जिसके वजह से पोलन ग्रेन्स ड्राई और हेल्दी रहेंगे. द नेक्टर और यू कैन से द जूस, द नेक्टर एंड फ्रेग्रेंस आर लैकिंग इन फ्लावर्स. इन फ्लावर्स में भी क्या होता है? नेक्टर नहीं होता है. जैसे हमने विंड पॉलिनेशन में देखा, सेम वॉटर पॉलिनेशन में भी है. दे डू नॉट हैव नेक्टर, दे डू नॉट हैव फ्रेग्रेंस. ना उसमें कोई जूस होता है और ना ही उसमें कोई खुशबू होती है. They are absent in these flowers. So this was the last adaptation of this flower. अब जो water pollination होते हैं वो दो type के होते हैं. Okay? The plants which are pollinated of by water are of two types. First one is hypohydrophily and the second one is epihydrophily. First one is what? Hypohydrophily and the second one is epihydrophily. We will have a look at it. What it is? What is hypo and what is epi? ये वर्ड का मीनिंग समझना बहुत इंपॉर्टेंट है.
Hypo means below and epi means above. Okay, please make a note of this. Okay, let's see what is hypohydrophy. Pollination occurs below the surface of water in hypohydrophy. Imagine this as your water layer. Okay, when pollination, when transfer of pollen grain is taking place below the water surface, then it is known as hypohydrophilic. And when pollen grains are above the surface of the water and it is getting transferred from one place to another place, then that will be known as epihydrophilic. We will have a look at it. Here the pollen grains are heavier than water. Hypo mein kya hoga ki pollination niche ho raha hai. Niche kyun ho raha hai? क्योंकि पोलन ग्रेन्स इतने हैवी हैं कि वो वाटर सरफेस पर रुक ही नहीं पाते. वो हैवी होने की वजह से वाटर सरफेस से नीचे ड्राउन कर जाते हैं. दे आर हैवियर देन वाटर बिकॉज ऑफ विच दे सिंक. वो नीचे चले जाते हैं, दे सिंक डाउन एंड दे आर कॉट बाय स्टिग्मास ऑफ फीमेल फ्लावर्स. और जब ये पानी से, मतलब ये पोलन ग्रेन सरफेस पे है पर ये हैवी है जिसकी वजह से नीचे आते हैं, जब ये नीचे आ जाते हैं तो इनको हमारे प्लांट का स्टिग्मा पकड़ लेता है. ओके, so this is how your water pollination takes place by hypohydrophy. Hypo means below the water surface. Example for which is Zostera. Which is also known as seagrass. Okay, the common name for Zostera is seagrass. And these pollen grains are long, ribbon like, and without exudate. So one thing that you need to understand is the pollen grains, this is the water, this pollen grain, it is heavy, so it goes down below the water surface. This pollen grains, they are long in structure, like it is like this. They are longer in structure, they are not a circular ones, they are longer in structure like a ribbon and they do not have exudate layer. Exudate ka kya significance humne dekha tha? Ye aapka pollen grain aur ye aapka exudate, kuch aisa humne dekha tha, right? Par humne kya dekha tha ki ye ज्यादातर डाइकॉट्स में होता है. ओके, ये हमने टिपिकल टिपिकल पोलन ग्रेन का स्ट्रक्चर देखा था. यहाँ पर ऐसा नहीं देखने को मिलेगा आपको, यहाँ पर आपको एक्साइन लेयर नहीं देखने को मिलेगी. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, दैट हाइपोहाइड्रोफिलस फ्लावर्स दे डू नॉट कंटेन एक्साइन. द सेकेंड टाइप ऑफ हाइड्रोफिलस पॉलिनेशन इज एपी हाइड्रोफिल. ओके, व्हाट डू वी मीन बाय एपी? यस, एपी मीन्स अबव. ओके, लेट्स सी what is given over here. The pollen grains float on the water surface. क्या बोला जा रहा है हमको इधर पे? The pollen grains, this is the water surface. The pollen grains, they float on the water surface and reach the stigma of the female flower. मतलब ये float करते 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 समझो ये हमारे plant का stigma है. So ये pollen grains तैरते तैरते फ्लोट करते करते स्विम करते करते हमारे स्टिग्मा तक पहुंचेंगे, फीमेल फ्लावर के स्टिग्मा तक पहुंचेंगे. फॉर एग्जाम्पल इन वैलिस एरिया, इट इज अ सबमर्ज्ड डायएशियस फ्रेश वाटर एक्वेटिक प्लांट इन विच फीमेल फ्लावर्स रीच द वाटर सरफेस टेम्पररीली टू एंश्योर पॉलिनेशन एंड मेल फ्लावर्स फ्लोट ऑन द सर्फेस ऑफ वाटर. मतलब क्या है यहाँ पर कि ये जो वैलिसनेरिया वाला स्पीशीज है ये बेसिकली पानी के अंदर होता है. इट इज बेसिकली अ सबमर्ज्ड प्लांट, पानी के अंदर ही होता है, लेकिन सिर्फ कुछ टाइम के लिए, फॉर सम पीरियड ऑफ टाइम ग्राउंड से वो ऊपर आता है. ओके, फॉर सम टाइम फ्रॉम बिलो द वॉटर सरफेस इट कम्स अबव, इट स्विम्स अबव द इट टेम्पररीली इट रीचेस द वॉटर सरफेस. The female flowers they reach the water surface so that to make sure, मतलब ताकि 100% ये गारंटी मिले कि ये पोलन ग्रेन्स जो इतनी मेहनत से पानी के ऊपर स्विम कर रहे हैं, फ्लोट कर रहे हैं, वो स्टिग्मा तक पहुंच जाए. To make sure, to ensure that the pollen grains reach the stigma, the flowers come above the surface. Okay, all right. What is important characteristics mentioned over here? First point is, okay, one minute. Here one word is given, dioecious. Now I am very excited to ask you this question. What is dioecious? I have discussed this when we were discussing about the structure of anther.
monoecious, dioecious, dithecous, etc., etc. I want you, this is my homework to you, I want you to find the meaning of this word dioecious and comment it. Okay, so this is the first time that I, second time that I am giving you some homework in this video session. So this is your homework, that you have to find out the meaning of dioecious and you have to immediately comment it below the comment section. Okay, let's move ahead. Yeah, so we were going to read few points about the epihydrophilic. First point about epihydrophilicis, specific gravity of pollen grain is equal to that of water. That is why they float on surface of water. Now, specific gravity means what? It is nothing but the total mass the pollen grain contains and the density in which it contains. Okay, so here the density of the water and the density of the pollen grain is somewhat similar, because of which the pollen grain is able to float on the water. मतलब वाटर की और हमारे पोलन ग्रेन की डेंसिटी या स्पेसिफिक ग्रेविटी सेम होने की वजह से पोलन ग्रेन आसानी से पानी के सरफेस के ऊपर फ्लोट कर पाता है. अगर इसका डेंसिटी ज्यादा होता तो ये पहले वाले के जैसे हाइपोहाइड्रोफिलिक के जैसे नीचे चला जाता, पर ये नीचे नहीं जा रहा. क्यों? क्योंकि इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी पानी की स्पेसिफिक ग्रेविटी से मिलती है. ओके, सेकेंड पॉइंट, सम एक्वेटिक प्लांट्स आर एनिमोफिलस. एनिमोफिलस मीन्स वॉट? विंड पॉलिनेटेड. पानी के अंदर भी कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो विंड से पॉलिनेशन करवाते हैं. मतलब पानी के अंदर ही है वो प्लांट्स, लेकिन उनका जो ओवरी और उनका जो पोलन ग्रेन है वो सरफेस के ऊपर है, तो जब हवा आएगी तो उसमें से पोलन ग्रेन्स निकलेंगे और स्टिग्मा के ऊपर अटैच होंगे. सो सम प्लांट्स आर एनिमोफिलस. फॉर एग्जाम्पल, व्हाट आर द एग्जाम्पल्स गिवन ओवर हियर? पोटैमो, केटल एंड हैलोगैरिस. These are the examples which are mentioned. Okay. The third point, some aquatic plants are entomophilous. For example, lotus, water hyacinth, water lily, etc. What is entomophilous? Entomophilous means insect pollinated. What is entomophilous? Insect pollinated. Okay. Alright. See, this is the visualization of how a plant get or a flower get pollinated within the water. देखो, this is your male flower जिसमें pollen grains हैं, okay? And this is your female flower. ये pollen grains निकल रहे हैं water के surface पर जा रहे हैं. ये हम epihydrophilic वाला देख रहे हैं. कौन सा diagram देख रहे हैं? Epihydrophilic. Pollen grains mature होने के बाद पानी के surface के ऊपर जाके float कर रहे हैं. और यहाँ पर आपका फीमेल फ्लावर थोड़े टाइम के लिए ऊपर आया है ताकि वो इन फ्लोट करते हुए इन पोलन ग्रेन्स को ये वाला ओवरी एक्सेप्ट कर लेगा, अट्रैक्ट कर लेगा. ओके, सो दिस इज एपीहाइड्रोफिल. ओके, ऑल राइट. सो these were the two examples of agents which belong to abiotic category. Okay, these two things which we discussed were the ones which help in pollination with the help of abiotic agents. Now we are going to move forward with biotic agents which help in a successful pollination of a flower. Let's have a look at it. Okay, so what is a perianth? As I was saying, it is the stem part of a plant which supports the flower from the base. Okay, मतलब ये आपका समझो plant है. Okay, और ये आपके plant का flower है. तो flower के नीचे का जो calyx वाला part होता है, that is known as perianth, which is actually supporting the flower. Okay, so this perianth and the other floral parts, the parts of the flower, they are unwettable. Alright, so the biotic agents, first we finished abiotic agents, wind and water pollination, and now we are going to start with biotic agents. Which were the three examples that we had in biotic agents? Birds, insects, snail and many. Whichever is a living creature and is involved in pollination comes under biotic agents. Okay, so pehle iska introduction dekh lete hain. Biotic agents kya include karte hain? They include living agents. Very true.
About 80% of plants require the help of other living, moving creatures such as insects, birds, bats, snails, etc. to transfer their pollen grains from one flower to another flower. Okay, देखो 20% काम तो विंड और वाटर ने कर दिया, मतलब हवा आई तो उसके वजह से पोलन ग्रेन एंथर से स्टिग्मा पे ट्रांसफर हो गए, लेकिन 80% फ्लावर्स ऐसे हैं जो खुद कुछ नहीं कर सकते या जिनमें विंड और वाटर भी कुछ नहीं कर सकती है, उनको लिविंग क्रिएचर्स की हेल्प की जरूरत पड़ती है। तो उस टाइम पे जो लिविंग क्रिएचर्स हेल्प करते हैं पॉलिनेशन को कैरी आउट करने के लिए, that is known as, those are known as biotic agents and that process is known as pollination taken out with the help of biotic agents. Okay, and the agents that are most widely used or most widely seen are insects, birds, bats, snails, etc. Okay, these also sustain our ecosystems and produce natural resources by helping plants to reproduce. मतलब ये जो biotic agents हैं ये क्या करने में हेल्प करेंगे, ये हमारे इकोसिस्टम को बैलेंस करने में भी हेल्प करते हैं, क्योंकि अगर इंसेक्ट्स का कुछ यूज नहीं होगा तो क्यों हम इंसेक्ट को रखें। आपको ये चीज पता होनी चाहिए बीइंग अ साइंस स्टूडेंट कि नेचर में हवा का भी कुछ रोल है, पानी का भी कुछ रोल है, और एक सिंगल से सिंगल इनविजिबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है उसका भी कुछ ना कुछ यूज है, उसका भी कुछ ना कुछ सिग्निफिकेंस है। तो यहाँ पर ये इंसेक्ट्स पॉलिनेशन में हेल्प कर रहे हैं, मतलब देखा जाए तो ज्यादा कुछ इनका यूज नहीं होता है, बट अगर इंसेक्ट्स ना हो तो फिर मालूम पड़ा कि हमारा प्लांट आगे फर्टिलाइज ही नहीं हो रहा है, रिप्रोड्यूस ही नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से नेचर उधर ही स्टॉप हो जाए। ओके, सो दे प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल बाय हेल्पिंग अवर प्लांट्स टू रिप्रोड्यूस। ओके, ऑलराइट, नाउ देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन इन बायोटिक एजेंट्स विद द हेल्प ऑफ डन बाय द हेल्प ऑफ बायोटिक एजेंट्स। The first example that we are going to see is pollination by insects, which is also known as entomophily. We already said earlier that entomophily means what? The pollination done by insect. Okay. ये कौन-कौन से plants में ज़्यादातर देखा जाता है? It occurs in rose, jasmine flower, cestrum, etc. Okay. अब इनको भी कुछ adaptations करने पड़ते हैं, मतलब जो entomophilous वाले flowers होते हैं जिनको insect को attract करना है, ऊपर जो हमने देखा विंड और वाटर में उनको किसी को अट्रैक्ट नहीं करना था। ओके, यहाँ पर क्या हो रहा है, इंसेक्ट को इनको अट्रैक्ट करना है, तो इनमें कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स होना बहुत जरूरी है। जैसे कि पहली, दे आर लार्ज इन साइज, दे आर शोई, शोई मीन्स व्हाट, कॉन्स्पिकस, मतलब इजीली विजिबल, एंड दे ऑफन ब्राइटली कलर्ड। ओके, क्या बोला मैंने कि अगर आपको किसी को अट्रैक्ट करना है तो आपके अंदर क्या, ये फ्लावर के अंदर क्या इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए, दे आर लार्ज इन साइज, दे आर इजीली विजिबल एंड दे आर ब्राइटली कलर्ड। ओके, ऑलराइट, द फ्लावर्स प्रोड्यूस स्वीट ऑडर, स्मेल, एकदम मीठी सुगंध आती है उनमें से, एंड दे हैव नेक्टर ग्लैंड्स, लाइक दे हैव, दे स्टोर जूस, दे स्टोर सम वेरी एरोमेटिक flavors in them, okay, which is very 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 important for insects to attract towards the flower, क्योंकि जब तक insect आएगा नहीं flower पे बैठेगा नहीं pollen grain को लेके नहीं जाएगा। okay, all right, move ahead, the third important adaptation of entomophilous flower is the stigma is rough. Okay, the stigma is pretty rough due to presence of hair, or it is sticky due to mucilaginous secretion. मतलब entomophilous flowers जो होते हैं उसका stigma, this is your flower, oh sorry, this is your female reproductive organ, this is your stigma. तो दो तरीके के stigma आपको देखने को मिलेंगे इसमें, या तो एकदम rough stigma क्योंकि उसके ऊपर hair present होगा, या तो फिर एकदम smooth stigma क्योंकि उसके ऊपर mucilage की layer होगी, स्टिकी लेयर। द पोलन ग्रेन्स आर स्पाइनी, एंटोमोफिलस फ्लावर के पोलन ग्रेन्स कैसे होते हैं, स्पाइनी मतलब कांटेदार ऐसे, दे आर स्पाइनी, एकदम रफ होते हैं,
एंड वी आर सराउंडेड बाय येलो स्टिकी सब्सटेंस कॉल्ड पोलन किट. ये जो पोलन ग्रेन्स है ये रफ होते हैं और इनके आजू बाजू में येलो कलर की एक लेयर होती है जिसको बोलते हैं पोलन किट. ये जो कांटे जैसे स्ट्रक्चर है, स्पाइनी स्ट्रक्चर है, उसका क्या इंपॉर्टेंस है? ये स्पाइनी स्ट्रक्चर स्टिग्मा के साथ परमानेंटली अटैच होने में हेल्प करेंगे. ओके, ऑलराइट. सम प्लांट्स हैव स्पेशल अडैप्टेशंस फॉर इंसेक्ट विजिटर टू हेल्प इन क्रॉस पॉलिनेशन. कुछ प्लांट्स में स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल लिवर मैकेनिज्म और टर्न पाइप मैकेनिज्म इन सेल्विया. व्हाट इज लिवर मैकेनिज्म? मतलब समझो कि आपके फ्लावर फिर लेट मी जस्ट शो इट टू यू. हाँ, लिवर मैकेनिज्म में क्या होगा कि आपका इंसेक्ट जो है आपके फ्लावर के पेटल पे बैठेगा, एक पेटल पे, और वो कुछ इस तरीके से बैठेगा कि दूसरा फ्लावर का बॉल अपने आप नीचे आ जाए. लिवर मतलब क्या होता है, आप एक एंड अगर पुल कर रहे हो तो दूसरा एंड ऑटोमेटिकली, आप पुल कर रहे हो तो दूसरा एंड पुश हो जाता है. ओके, अपोजिट एक्शंस होते हैं. सो कुछ एडाप्टेशंस ऐसे होते हैं कि आप पेटल पे बैठ रहे हो तो ऊपर से, मतलब समझो अगर ऐसा फ्लावर इमेजिन करो आप, अगर हमारा इंसेक्ट यहां पर बैठा है, ऐसा कोई इंसेक्ट है जो यहां पर बैठा है, तो ये पेटल पे प्रेशर देगा. पेटल पे प्रेशर देने की वजह से यहाँ पर जो फिलामेंट प्रेजेंट है वो नीचे की तरफ झुकेगा, जिसकी वजह से इंसेक्ट के पीठ पे पोलन ग्रेन चिपक जाएगा. इंसेक्ट के पीठ पे मतलब वो पेटल पे बैठा, पेटल पे बैठ के फिलामेंट नीचे आ गया, फिलामेंट नीचे आ गया तो एंथर के पोलन ग्रेन उसके पीठ पे चिपक गए. इस वजह से लिवर मैकेनिज्म काफी सिग्निफिकेंट माना जाता है. ओके, ये देखते हैं डू यू नो में क्या बताया गया है. डू वी नो दैट इन बायोटिक पॉलिनेशन प्लांट्स आर अडैप्टेड टू एनकरेज द स्पेसिफिक पॉलिनेटर्स दे नीड. मतलब कुछ कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो अपने आप को इस तरीके से बदल लेते हैं कि इंसेक्ट कहीं भी जा नहीं सकता उनको छोड़ के, इंसेक्ट को उस प्लांट के पास आना ही पड़ेगा. ओके, दे आर सेड to have developed pollination contrivance. Pollination condition, contrivance मतलब क्या होता है, creating a condition. मतलब कुछ flowers अपने आप को इस तरीके से change कर लेते हैं कि flower insect को उनके पास आना ही पड़ेगा. Okay, plants and pollinators have co-evolved physical characteristics that make them to interact successfully. मतलब प्लांट्स ने भी और इंसेक्ट्स ने भी अपने आप को इस तरीके से इवॉल्व कर लिया है, इस तरीके से अडेप्ट कर लिया है कि उनके बीच का इंटरेक्शन अगर हुआ तो सक्सेसफुल होगा. सच कैरेक्टरिस्टिक्स आर कंसिडर्ड एज पॉलिनेशन सिंड्रोम्स. ऐसी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को हम क्या बोलते हैं, पॉलिनेशन सिंड्रोम, जिसमें प्लांट अपने आप को एडजस्ट करता है कि इंसेक्ट कैसे भी करके उसके पास आ जाए. ओके, ऑल राइट. This is the liver mechanism which is seen in salvia. Okay, now here one question is given to us. Let's just have a look at it. You have to think about it. You may see bumblebee early in the year as they try to find a suitable place to establish a nest and rear a colony. मतलब एक particular type का insect होता है, एक bee होती है, flea होती है, जो स्प्रिंग सीजन में या फिर अर्ली सीजन में साल की शुरुआत में ऐसी जगह ढूंढती है, ऐसे प्लांट्स ढूंढती है जहां पर वो खुद का घर बसा सके. इफ यू फाइंड अ बंबलबी नेस्ट प्लीज लीव इट अलोन. अगर आपको कहीं पर भी मधुमक्खी का छत्ता या फिर फ्लावर के अंदर कोई पर्टिकुलर नेस्ट या किसी प्लांट के नीचे कोई पर्टिकुलर नेस्ट दिखाई देता है तो उसको हमको छोड़ देना चाहिए. Their nest lasts only for a season. क्योंकि उनके नेस्ट का, उनका वो जो होता है, क्या बोलते हैं उसको, नेस्ट को जो भी बोलते हैं, उनका जो नेस्ट होता है वो एक पर्टिकुलर सीजन के लिए ही होता है. सो एजुकेट द वर्ल्ड अबाउट द नीड टू हेल्प द बीज. क्योंकि क्या होता है, बहुत सारे जो क्यूरियस बच्चे होते हैं उनको कहीं पर भी छत्ता दिखा नहीं कि वो फटाक से उसको तोड़ने के पीछे चले जाते हैं, अरे अरे शहद निकालते हैं वगैरह वगैरह. नो, वी शुड नॉट डू दिस. ओके, क्योंकि एक पर्टिकुलर सीजन तक ही वो नेस्ट उनका सर्वाइव करेगा. सो लेट इट बी, नो आफ्टर अ सीजन एनी वेज इट इज गोइंग टू गेट डिस्ट्रॉइड. सो यू कैन हैव फन लेटर, बट फॉर दैट पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम यू शुड नॉट डिस्टर्ब द नेस्ट. ओके,
pollination by birds. This is the second biotic agent which helps in pollination of flowers or plants. Okay, this term you need to remember it. Ornithophily. Ornitho means birds. Okay, all right. अब इसमें क्या हो? Birds काफी बड़े होते हैं साइज में. आई होप आपको इंसेक्ट और बर्ड के बीच का फर्क पता है. इंसेक्ट मतलब छोटे छोटे कीड़े मकोड़े और बर्ड मतलब पक्षी. आप मच्छर को पक्षी नहीं बोल सकते, आप तितली को पक्षी नहीं बोल सकते. ओके, दैट इज एन इंसेक्ट. और चिड़िया एक पक्षी है, इट इज अ बर्ड. ओके, ओनली फ्यू टाइप्स ऑफ बर्ड्स. अब आप ऐसा इमेजिन करो कि कौवा पॉलिनेशन में हेल्प करता है या ईगल पॉलिनेशन में हेल्प करता है, तो दैट इज नॉट दैट सेंसिंग, इट इज नॉट, इट डज नॉट मेक दैट मच ऑफ सेंस. ओके, ओनली फ्यू टाइप्स ऑफ बर्ड्स आर स्पेशलाइज्ड फॉर पॉलिनेशन. बहुत लिमिटेड बर्ड्स पॉलिनेशन करते हैं. दे यूजुअली हैव स्मॉल साइज. दीज बर्ड्स हैव रियली स्मॉल साइज क्योंकि उनको फ्लावर पे बैठना है. फ्लावर पे जब वो बैठेंगे, इमेजिन करो ये आपका फ्लावर है. ओके, इसमें आपका यहाँ पर ऐसे पोलन ग्रेन्स है, फिलामेंट है. जब कोई बर्ड यहाँ पर फ्लावर के ऊपर बैठेगा, ओके डोंट जज मी ऑन माय ड्राइंग, जब कोई बर्ड इस फ्लावर पे बैठेगा तो वो अपने पैरों पर पोलन ग्रेन को चिपका लेगा. तो ये बर्ड यहाँ से पोलन ग्रेन को लेकर दूसरे फ्लावर पे जा रहा है. ओके, अब उसको क्या पता कि उसके पैर पे कुछ चिपका है. तो इस बर्ड ने यहाँ से पोलन ग्रेन को लिया, दूसरे फ्लावर पे जाके वो बैठा. वो वहां पर जब बैठता है तो अनोइंगली उसके पैर के चिपके हुए पोलन ग्रेन्स वहां पर रह जाते हैं और इस तरीके से पॉलिनेशन होता है. सो दे यूजुअली हैव स्मॉल साइज एंड लॉन्ग बीक्स. उनकी जो बीक होती है, जो चोंच होती है, वो लंबी होती है क्योंकि बहुत बार बर्ड्स जो होते हैं वो फ्लावर का खुशबू या फ्लावर के अंदर जो नेक्टर, जो जूस होता है, वो एब्जॉर्ब करने के लिए रुकते हैं. तो उनकी जो बीक होती है वो काफी लंबी होती है, उनके साइज के कंपेरिजन में काफी लंबी होती है. सब ऑर्निथोफिलस प्लांट्स, एग्जाम्पल्स गिवन बॉम्बैक्स, कैलिस्टेबल विच इज ऑल्सो नोन एज बॉटल ब्रश एंड ब्यूटिया. दीज आर थ्री एग्जाम्पल्स ऑफ ऑर्निथोफिलस प्लांट्स. ओके, लेट्स सी व्हाट आर द अडैप्टेशंस दैट इट हैज टू अंडरगो. This is an image showing us how a bird helps in pollination. As I said, the beaks are pretty larger. Beak को flower पे insert करते हैं fruit juice लेने के लिए, पर उसी time पे उनके पास pollen grain भी stick हो जाता है. Beak के आजू बाजू में pollen grain चिपक जाता है. तो जब वो एक फूल से दूसरे फूल, दूसरे फूल से तीसरे फूल पे जाते हैं, तो वो pollen grains को छोड़ते हुए जाते हैं. That process is known as ornithophily. Adaptations देख लेते हैं. What are the adaptations? Adaptations in ornithophilous flowers. First, they are brightly colored. पहला adaptation क्या है? They are brightly colored, large and showy. Showy means easily visible, conspicuous. Second, they secrete profuse dilute nectar. Profuse means large amount. Okay? वो बहुत सारा nectar produce करते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा सुगंध आए और ज्यादा से ज्यादा birds attract हो सके. पोलन ग्रेन्स आर वेरी स्टिकी एंड स्पाइनी. बहुत चिपचिपे होते हैं ताकि वो बर्ड की चोच में आसानी से चिपक जाए. एंड दे आर स्पाइनी इन नेचर. उनमें छोटे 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 स्पाइन्स होते हैं या ऐसे छोटे छोटे कांटे जैसे स्ट्रक्चर होते हैं ताकि जब ये बर्ड यहां से पोलन ग्रेन को दूसरे फ्लावर पे लेके जाए तो वो दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा से अटैच हो जाए. फ्लावर्स आर जनरली विदाउट फ्रेग्रेंस. ये जो फ्लावर्स होते हैं ज्यादातर इसमें खुशबू नहीं होती है, सिर्फ नेक्टर होता है. As birds have poor sense of smell, क्योंकि birds का जो sensory gland है, जो उनका olfactory lobe है, वो उतना ज्यादा developed नहीं है. Okay? तो जिस वजह से वो smell वैसे भी नहीं कर पाएंगे. तो देखो flower ने कितने अच्छी तरीके से खुद को adapt कर लिया कि जब bird को खुशबू आती ही नहीं है तो हम अपना energy वहां क्यों waste करें, खुशबू बनाएंगे ही नहीं, हम ज्यादा से ज्यादा juice बनाएंगे. Okay? So this was about the adaptations of flowers which are pollinated with the help of birds. And now comes the last agent for pollination, the last biotic agent which is used for pollination, that is pollination by bats. Okay, chamgadad. They are known as chiropteriphyllid. Somewhat you can pronounce it however you are fine with it. Okay.
Bats can transport pollens over long distance. Bats का advantage ये है कि वो बहुत long long distance का journey करते हैं, तो वो एक completely different area का pollen grain एक completely different area में लेकर जा सकते हैं. And sometimes they even transfer the pollen grains over a distance of kilometers. मतलब आप एक इंसान की खेती किसी चौथे इंसान के खेत तक जा सकती है, मतलब फ्लावर उसका जा सकता है पोलन में. अडैप्टेशंस देखते हैं क्या अडैप्टेशंस होते हैं चिरोप्टेरल फेलस प्लांट्स में और फ्लावर्स में. देयर फ्लावर्स आर डल कलर्ड विथ स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस. इनके फ्लावर में ज्यादा कलर नहीं होता है बट दे हैव अ लॉट ऑफ स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस, खुशबू बहुत होती है. दे सेक्रेट अबंडेंट नेक्टर, इनमें बहुत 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 ज्यादा नेक्टर प्रोड्यूस होता है और ऑर्निथोफिलस से भी ज्यादा. Their flowers produce large amount of edible pollen grains. ये जो flowers होते हैं जो bats की मदद से pollinate करते हैं वो flowers बहुत सारे pollen grains produce करते हैं. For example, Anthocyphlus, which is known as Kadamba tree, Adansonia, Bao tree and Kigella, sausage tree. ये कुछ trees के examples हैं जो बड़े बड़े pollen grains produce करते हैं ताकि bats इसको easily engulf कर सके. ओके, आई होप दैट इट इज क्लियर टू यू. सो हमने आज क्या क्या डिस्कस किया, एजेंट्स देखे हमने पॉलिनेशन में जो एजेंट्स यूज होते हैं. पहले हमने देखा अबायोटिक एजेंट, विंड एंड वाटर. विंड में कोई टाइप्स नहीं थे, वाटर में दो टाइप्स थे, हाइपोहाइड्रोफिली एंड एपीहाइड्रोफिली. फिर हमने देखा बायोटिक एजेंट्स. बायोटिक एजेंट्स तीन टाइप के थे. पहला कौन सा था बायोटिक एजेंट? पहला बायोटिक एजेंट हमने कौन सा देखा? इंसेक्ट पॉलिनेशन, एंटोमोफिल. फिर दूसरा बायोटिक एजेंट हमने कौन सा देखा? बर्ड पॉलिनेशन, ऑर्निथोफिल. और तीसरा बायोटिक एजेंट हमने कौन सा देखा? बैट पॉलिनेशन, चिरेप्टेरोफिल. ओके, आई होप दैट द लेक्चर वॉज प्रीटी मच हेल्पफुल टू यू. ज्यादातर इसमें सिर्फ ऐसे मतलब पॉइंट वाइज बुलेटिन बनाने वाला कॉन्टेंट है. हाँ, एंट्रेंस के हिसाब से इसमें से वन एमसीक्यू आने के चांसेस बहुत ज्यादा है, मतलब नीट में डेफिनेटली एक ना एक एमसीक्यू पूछा जा सकता है. सो मेक श्योर दैट यू गो थ्रू ईच पॉइंट वेरी केयरफुली. डू रीड योर टेक्स्ट बुक आफ्टर दिस. आई होप दैट दिस टाइप ऑफ वीडियो इज हेल्पफुल टू यू. इफ इट इज हेल्पिंग देन प्लीज मेक श्योर दैट यू लेट अस नो इन अवर कमेंट सेक्शन. और अगर आपको बोर्ड पे पॉइंट बनाने वाला लेक्चर चाहिए तो यू कैन लेट अस नो अबाउट दैट ऑल्सो, वेदर दिस प्रोजेक्टर थिंग इज वर्किंग और द एंशियंट मेथड इज यूजफुल. वट एवर इट इज, वी आर वेरी ईगर to know about your experience in our comment section. So please, please, please comment, like and share our video as much as possible. और अगर आपने अब तक subscribe नहीं किया है हमारे channel को, then please go and subscribe down there. Thank you. See you soon.